क्या आप जानते हैं चीन में एक ऐसा वाटर प्रोजेक्ट बन रहा है जो किसी इंजीनियरिंग चमत्कार से कम नहीं। डियांजियांग वाटर डाइवर्जन प्रोजेक्ट चीन के यूनान प्रांत की सबसे बड़ी जल संरक्षण परियोजना है, जिसकी लागत 16 अरब 89 करोड़ अमेरिकी डॉलर है, जिसमें 20,000 से ज्यादा वर्कर्स काम कर रहे हैं। यूनान में कई बड़ी नदियां और झीलें हैं, लेकिन पश्चिमी हिस्से में पानी भरपूर है, जबकि मध्य यूनान साल भर सूखा रहता है। इसी समस्या को हल करने के लिए चाइना ने डियांजियांग वाटर डाइवर्जन प्रोजेक्ट की शुरुआत की है, जो पश्चिम से मध्य यूनान तक पानी पहुँचाएगा। इस मेगा प्रोजेक्ट की शुरुआत 2015 में हुई थी और इसे 2025 तक पूरा करने का प्लान है। इसमें 3 विशाल हरे वाटर पाइप का इस्तेमाल किया जा रहा है। इस प्रोजेक्ट की कुल लंबाई 664 किलोमीटर है, जो 34.1 करोड़ क्यूबिक मीटर पानी हर साल मध्य यूनान में पहुंचाएगा, जिसका सीधा फायदा 11 करोड़ 12 लाख लोगों को मिलेगा।